स्टूडेंट्स, इन द लास्ट क्लास वी हैड लर्न्ड अबाउट द डिफरेंट गार्बेजेस एंड बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट. वॉट इज बायोडिग्रेडेबल वेस्ट? द वेस्ट दैट कैन बी कंपोज ब्रेकन इन टू सिंपल कॉम्पोनेंट आर कॉल्ड एज बायोडिग्रेडेबल वेस्ट एंड द वेस्ट विच कैनॉट बी ब्रेक इज कॉल्ड एज नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट. इन दैट वॉट मेक्स ऑफ प्लास्टिक. Plastic for million of years also they cannot be break into mud by the microorganism. What are the microorganisms that break the soil? So break the waste. Which are the microorganisms? Worms. Worms. One that is not in microorganism. Worms. Red earthworms and then bacteria, fungi. They help in breaking the this waste into compost. Compost that is good for growing plants. Okay, and what is mean by vermicompost? Anyone? What is mean by vermicompost? The compost in which earthworm is used, that we are calling it as vermicompost. Understood? And now we are going to see how to throw the waste. It is not like that. We have got a waste, just throw it here and there. Not like that. To throw that waste is also there. You have to think twice. Why? Because there are two types of waste. Already we saw it. One is biodegradable. Another one is non-biodegradable. Understood? So according to that, we have to separate the waste. Nowadays, you can see the two types of dustbins are there. One is green color dustbin. There you will write biodegradable waste. That means that can be degrade very easily. That we are calling it as biodegradable waste. And next waste is we will throw in blue color dustbin. That is, for example, plastic, glass, metals. It's a blue color dustbin we will throw, which is non biodegradable. That's why we should think twice while throwing the garbage. It is not like that we are throwing anywhere. Understood? Now recycling of papers. Recycling of paper means what papers we are writing, used for writing, which we are having in your textbooks, that we can recycle. How to recycle? Have you saw the activity conducted 2 years before? Principal ma'am in the assembly hall, where she put soaked them. Soaked means bhigo ke rakhna. Paper ko do din bhigo ke rakhna hai. Means bhigo ke rakhne ke baad what we will do? We will dry it, grind it in mixer. Mixer we will grind it and we will strain मतलब उसमें से जो पानी है that water grind करने के बाद जो water है उसको remove कर देंगे छन्नी से strain से निकालने के बाद उसको spread करके पतला सा paper जैसा बना दें. In this way you can make the recycling of paper and that you can use it for writing the rough work and anything. Understood? And one more thing, students, in this you cannot use the gift wrapping paper. वो gift wrap करने के लिए use होता है ना, that type of paper no. What papers you are writing, textbook paper, newspapers, ऐसे soft papers रहता है ना, that you can recycle. And you know which country was the first to introduce the paper? Which country discovered paper? China. China had discovered the paper from the grass. One type of grass they had started preparing the papers. Okay, now let's move on to the topic of plastic, a boon or curse. Boon matlab vardan, curse matlab shaap. So abhi plastic hamare liye vardan hai, shaap hai. What is your point of view? Shaap. And but we people, what we are thinking normally, we will thinking it as vardan. Why? Because you think that if you are taking a thermos bottle, it is so heavy. Like in plastic bottle, how many are bringing water in plastic bottle? Everyone's water bottle is plastic, right? Have you thought why we are bringing plastic bottle? Have you ever thought? Two things are there. One, plastic bottle is cheap, sasta hai. Aur dusra, usme vajan nahi hota hai. अभी हम लोग कॉपर का बॉटल लेंगे, स्टेनलेस स्टील का बॉटल लेंगे. यू जस्ट टेक द बॉटल इन बोथ हैंड्स एंड सी कौन सी बॉटल वजन रहेगा. हैरी का बॉटल इज कॉपर वन, तो वो वजन रहेगा और आपका हल्का रहेगा.
दैट्स वाई वी आर यूजिंग दिस वन. एंड दूसरी बात, हम लोग टिफिन भी प्लास्टिक ही ले रहे हैं. यस सर नो, कवर्स इजिली मिलता है, सस्ता पड़ता है. बट टू बाई द कॉटन, अभी कैरी बैग्स में कॉटन लेंगे वो गंदा होगा, उसको वॉश करना है, धोना है, सुखाना है, इट विल टेक अ लॉन्ग प्रोसीजर. इफ इट इज प्लास्टिक कवर वी कैन टेक एंड वी कैन थ्रो एनी वेयर. अंडरस्टूड? वी आर थिंकिंग प्लास्टिक अस बोन, बट रियली इट इज कर्व्स. कर्व्स मीन्स शार्प. अंडरस्टूड? वाई वी आर थ्रोइंग द प्लास्टिक कवर ओवर दैर, तो वो लेकर लैंड पोल्यूशन होता है. एंड इफ वी आर बर्निंग द प्लास्टिक कवर, वो क्या बढ़ाते हैं? एयर पोल्यूशन बढ़ाते हैं. अंडरस्टैंड? दैट रिजल्ट टू ग्लोबल वार्मिंग. आजकल आप देख सकते हैं ना, विंटर सीजन में बारिश हो रहा है, बट इन ओल्डन डेज इट इज नॉट लाइक दैट. बारिश के टाइम पे बारिश होता है, टाइम टेबल के जैसा बारिश के टाइम पे बारिश होता है, और विंटर सीजन में फॉग होता है, और समर सीजन में समर होता है. लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आजकल टेम्परेचर कितना बढ़ रहा है? यस सर नो, वी आर नॉट हैविंग वाटर फॉर ड्रिंकिंग ऑल्सो. दिस ऑल बिकॉज ऑफ दिस प्लास्टिक, एयर पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन, सबके वजह से. अंडरस्टूड? नाउ टू कंट्रोल, ठीक है हमने तो गलत कर दिया, सो वॉट वी कैन डू टू रेक्टिफाई द मिस्टेक, उसको ठीक करने में हम क्या करते हैं? थ्री थिंग्स यू कैन डू. वन इज रिड्यूस द यूज ऑफ प्लास्टिक. रिड्यूस द यूज ऑफ प्लास्टिक मीन्स जहां जहां प्लास्टिक कवर आप यूज करते हैं, जहां जहां आप प्लास्टिक यूज करते हैं, उस प्लेस में आप लोग क्या यूज कर सकते हैं? कॉटन बैग यू कैन यूज, टिफिन बॉटल्स में आप लोग स्टील बॉटल्स यूज कर सकते हैं, कॉटन कॉपर बॉटल्स यू कैन यूज. कॉपर इज वेरी गुड फॉर हेल्थ, यू नो. वन मोर थिंग, मॉर्निंग जो कॉपर का लोटा होता है ना, लोटे में जो पानी रखते हैं, रात को पानी रख के सुबह आप पीते हैं ना, इट इज गिविंग सो मच एनर्जी टू अस. उसमें कॉपर इज वेरी वन ऑफ द मेटल दैट क्यूट दिस कैंसर, कैंसर सेल बढ़ाने में वो रुकता भी है. यू जस्ट सर्च इट इन गूगल, यू विल गेट द इन्फॉर्मेशन. कॉपर से बहुत सारा अच्छे अच्छे चीजें होता है. अंडरस्टूड? कॉपर मीन्स तांबा. ओके, नेक्स्ट रीयूज. रीयूज मतलब क्या होता है? डायरेक्ट उसको फेंकने का नहीं, प्लास्टिक जो भी चीज है उसको डायरेक्ट फेंकने का नहीं है, उसको रीयूज करने का. लाइक प्लास्टिक और उसको डेकोरेटिव मटेरियल्स, डेकोरेटिव थिंग्स बना सकते हैं, पॉलिथिन बैग से फ्लावर्स बना सकते हैं, तोरण बना सकते हैं प्लास्टिक बैग से. यस सर नो, इट विल बी ब्यूटिफुल ऑल्सो, यू कैन वॉश एंड यूज इट वंस अगेन ऑल्सो. तो उधर आप क्या करते हैं? रीयूज करते हैं. अंडरस्टूड? एंड नेक्स्ट क्या होता है? रिसाइकल. रिसाइकल हम रिसाइकल नहीं कर सकते, घर पे रिसाइकलिंग नहीं होता है. तो बेस्ट वे टू रिसाइकल इज टू सेल द प्लास्टिक, टू गिव द प्लास्टिक टू द जंग वेंडर्स. जंग वेंडर्स मीन्स बंगार पेपर, ठीक है. सो दिस रिसाइकलिंग यू हैव टू डन. सो वेन यू डू दिस ऑल दिस प्रोसेस, ऑटोमेटिकली द प्लास्टिक विल बी रेड्यूस. ऑटोमेटिकली द प्लास्टिक विल बी रेड्यूस. तो हम लोग एक सेफ एनवायरमेंट को लेकर आ सकते हैं. नहीं तो क्या होगा? वापस प्लास्टिक आएगा तो आपके टाइम पे क्या होगा? दिल्ली में अभी जैसा एयर पोल्यूशन होता है, देख रहे हैं ना, वन वीक का, तो वैसा बाकी कंट्री, बाकी प्लेस में भी होएगा. एंड यूअर जनरेशन विल सी दैट. आपके जनरेशन देखेगा, बिकॉज वन ऑफ आवर टीचर ही सेड दैट when I was in 12th standard, 11th standard in 2004 or 5, at the time our sir said that आप लोग ये environment को clean रखो, नहीं तो हवा में ऐसा एक virus आएगा, तुम लोग कुछ करने का जरूरत नहीं है, you will get the virus in you and वो बीमार हो जाएंगे. At the time हम क्या बोले पता है? The sir is just saying lie, ऐसा कुछ नहीं होगा, फिर कुछ नहीं होगा. अभी देखो 2005 में हुआ, 2005 our sir said this. 2015, 10 साल, अभी 16 साल के बाद ये रिपीट हो रहा है. आई ही इज इन फेसबुक. आई सेड टू दैट सर, सर अब जो बोले वो सही है सर, मैंने ये बैच में ये बैच का स्टूडेंट हूँ, अब जो बोले वो सही. उस टाइम हमने सीरियस नहीं हुए, लेकिन अब सीरियस पता चल रहा है. क्यों? क्योंकि आप, वो आपका गलती नहीं, वो एज ही ऐसा है. यूर एज इज लाइक दैट, कुछ भी बोले ना, मस्ती में लेने का एज है. अंडरस्टूड? सो दीज आर द थिंग्स यू हैव टू नो. Okay, so what are the things we have learned? We have learned about the different types of waste and how to dispose the waste and how to recycle the paper and how to reduce the use on plastic. Understood? See you in the next class.